एक चिड़िया ने दुखी होकर भगवान से शिकायत की, हे परमात्मा, मैंने ये घोंसला बड़ी मुश्किल से बनाया था। आपने तूफान भेज दिया और मेरा ये घोंसला उजड़ गया। तभी ऊपर से आवाज आई, तेरे घोंसले में सांप आया हुआ था, तुझे खाने के लिए, इसलिए तूफान भेजा ताकि तुम उस घोंसले में वापस न जा पाओ और तुम्हारी जान सुरक्षित रहे। हमारी जिंदगी में भी कितनी मुसीबतें आती हैं, हमको पता भी नहीं होता कि हमें परमात्मा किस तरह उन परेशानियों से बचाता है। अगर तुम्हें लगता है कि परमात्मा तुम्हें कष्ट के पास ले आए हैं, तो तुम भरोसा और विश्वास रखो, वह तुम्हें कष्ट के पार भी जरूर ले जाएंगे। ऐसे और पोस्ट के लिए पेज को फॉलो जरूर करें।